अभी कुछ महीने पहले 2 सितंबर 2022 को हमारी कंट्री के लिए प्राउड डे रहा है, क्योंकि इस दिन पीएम मोदी के द्वारा आईएनएस विक्रांत नाम एयरक्राफ्ट कैरियर को लॉन्च किया गया था, जिसे कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा केरल में इंडियन नेवी के लिए बनाया गया है। यह भारत में बनने वाला पहला एयरक्राफ्ट कैरियर है। इसका नाम विक्रांत एज अ ट्रिब्यूट टू इंडियाज फर्स्ट एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत के नाम पर रखा गया है। आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि ये जहाज इतना बड़ा है कि इसमें 2 फुटबॉल फील्ड बनाया जा सकता है। ये एयरक्राफ्ट कैरियर 45,000 टन का है, जिसे 20,000 करोड़ रुपए में बनाया गया है और इसे बनाने में करीब 13 साल का समय लगा है। आईएनएस विक्रांत इंडिया का लार्जेस्ट वॉरशिप है, जिसमें 1600 सोल्जर्स तैनात किए जा सकते हैं।